أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Indus Valley Civilization The Indus Valley Civilization for the Harappan Civilization was among the four major periods of the history of India जो ये Indus Valley Civilization है का दूसरा नाम है Harappan Civilization भी ये four major periods में से आता है Indian history में Indus Valley Civilization was the Bronze Age Civilization in the northern region of South Asia. जो ये Indus Valley Civilization है ये Bronze Age Civilization आती है और northern region of South Asia में ये आती है. It was a major period in the ancient history of India. ये एक major period है ancient history का. Indus Valley Civilization lasted from 3300 BC to 1300 BC and the growth of this civilization was seen between 2600 BC to 1900 BC. जो ये Indus Valley Civilization है ये 3300 BC से 1300 BC तक रही और जो इसका growth है मतलब development जिस period में हुई है वो 2600 BC से लेके 1900 BC तक रही The Indus Valley Civilization was one of three early civilizations of Near East and South Asia जो ये Indus Valley Civilization है ये early civilization है जो Near South Asia में पाई गई The most widespread civilization of that period was the Indus Valley Civilization which covered the area of Pakistan, Afghanistan and western and northern northwestern India. जो ये civilization है ये बहुत ज़्यादा फैली हुई थी जो ये Indus Valley Civilization है इसने area cover किया था Pakistan, Afghanistan, western and northwestern India का अब main features देखेंगे हम Indus Valley Civilization main features of Indus Valley Civilization Indus Valley Civilization also known as Harappan Civilization is an ancient India. जो ये Indus Valley Civilization है इसका दूसरा नाम है Harappan Civilization. Civilization that flourished more than 400 years ago in the northwestern parts of Indo-Pakistan subcontinent. जो ये civilization है इसने ज़्यादा flourish मतलब ये ज़्यादा तरक्की की 4000 years ago. पहले ही नॉर्दर्न वेस्टर्न पार्ट्स ऑफ इंडो पाकिस्तान सब कॉन्टिनेंट में इट डिराइव्ड इट इज नेम फ्रॉम रिवर इंडस जो इसका नाम है ये डिराइव किया गया इंडस रिवर से विच इज द मेन रिवर ऑफ द रीजन जो मेन रिवर था जो मेन दरिया था इस रीजन का दिस civilization is extended from beyond the Indus Valley civilization जो ये civilization है ये extend beyond मतलब इसने बहुत ज़्यादा तरक्की की Indus Valley civilization the main town of Indus Valley civilization जो ये main town मतलब जो ये Indus Valley civilization है इसके कुछ main towns थे where Harappa था Mohenjo-daro था Kalibangan था और Lothal था the significant features of Indus Valley Civilization are personal cleanliness. जो ये Indus Valley Civilization है इसका feature ये भी था कि ये personal cleanliness थे मतलब ये साफ सफाई का एक खास ख्याल रखते थे town planning था मतलब इनका town planning बना हुआ था construction of burnt bricks houses और ये construct करते थे अपने मकानों को ये कंस्ट्रक्ट करते थे बर्न ब्रिक्स और मैन्युफैक्चरिंग ऑफ कॉटन एंड वूलन टेक्सटाइल्स और ये मैन्युफैक्चरिंग कॉटन भी करते थे और वूल टेक्सटाइल्स कपड़े बनाते थे मोहनजोदारो पीपल हैड फैंसीएस्ट बाथ फैसिलिटीज ड्रेनेज सिस्टम एंड नॉलेज ऑफ पर्सनल हाइजीन जो ये मोहनजोदारो के लोग थे ये बाथ फैसिलिटीज इनके पास थी इनके पास ड्रेनेज सिस्टम था नॉलेज इनकी इनको नॉलेज पर्सनल हाइजीन की भी थी मोस्ट कॉमन फीचर्स था इसका द फर्स्ट कॉमन फीचर इज इंडस स्क्रिप्ट ऑन सील्स जो ये फर्स्ट कॉमन फीचर था इसका इंडस स्क्रिप्टस था वो सीलों पे था दिस स्क्रिप्ट हैज़ नॉट बीन डिसअपीयर्ड येट ये वो स्क्रिप्ट था ये अभी
डिस्कवर नहीं हुआ था, अभी ये किसी को समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या लिखा हुआ है. सो नॉट मच इंफॉर्मेशन इज अवेलेबल अबाउट द सोशल लाइफ कस्टम्स एट्सेट्रा. सो इसीलिए ज़्यादा इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है सोशल लाइफ की या कस्टम्स की. द सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट फीचर इज टाउन प्लानिंग. जो इसका सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो फीचर था वो टाउन प्लानिंग था. द मेन फीचर ऑफ टाउन प्लानिंग वेयर यूज ऑफ बेकड एज वेल एज सन ड्राइड ब्रिक्स. जो ये टाउन प्लानिंग था मेन फीचर इसका, ये यूज़ करते थे बेकड ब्रिक्स ये यूज़ करते थे या सन ड्राइड ब्रिक्स. वेल प्लानड स्ट्रेट रोड्स, और इनके स्ट्रेट रोड्स थे, वेल प्लानड करके स्ट्रेट रोड्स थे. एंड ए सिस्टम ऑफ ड्रेनेज, और इनका ड्रेनेज सिस्टम भी था. ए फोर्टिफाइड सिटाडेल एट मोस्ट ऑफ द सिटीज, द नंबर ऑफ द सिटाडेल्स वेरीज. और इनका सिटाडेल भी था, इन सिटियों का वो वेरी भी करता था, सिटी से सिटी तक ये वेरी करता था. हाउसेस विद किचन्स एंड वेल टैंक्स और वाटर रिजर्वायर्स. जो ये हाउसेस थे ये किचन्स के साथ थे, और इनमें वेल्स भी थे, टैंक्स भी थे और वाटर रिजर्वायर्स भी थे. यूज ऑफ स्टैंडर्ड वेट्स एंड मेजरमेंट्स थ्रू आउट द सिविलाइजेशन. और इनके पास स्टैंडर्ड वेट्स और मेजरमेंट्स थे जो सारी सिविलाइजेशन में मतलब यूज होता था. द प्रैक्टिस ऑफ बुरिंग द डेड्स, ये इनको प्रैक्टिस भी थी कि ये दफनाते थे लोगों को. प्रेजेंस ऑफ व्हील मेड पोट्री, और इसमें प्रेजेंस था व्हील, जो पहिया होता है वो पोट्री, वो पोट्री का बना होता था. लोथल वॉज द पोर्ट सिटी ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन. जो ये लोथल है, जो मेन सिटी है एक, या मेन टाउन बोलते हैं, बोल सकते हैं, मेन टाउन जो है इंडस वैली सिविलाइजेशन का, लोथल ये पोर्ट सिटी भी है इंडस वैली सिविलाइजेशन का. ये थोड़ा एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, अगर याद रख सकते हैं तो रखो. हरप्पा इज सिचुएटेड ऑन द बैंक्स ऑफ रावी रिवर. जो ये हरप्पा था, ये भी टाउन था, ये पाकिस्तान में पाया जाता था, और ये रिवर रावी पे ये था. द स्क्रिप्ट ऑफ द इंडस वैली सिविलाइजेशन इज अनडिसप्रेबल. जो ये इंडस वैली सिविलाइजेशन का ये जो ये स्क्रिप्ट था, ये अभी डिस्कवर अच्छी तरह से नहीं हुआ था, किसी को ये समझ ही नहीं आ रहा था. द ग्रेट बाथ वॉज फाउंड एट मोहनजोदारो आर्कियोलॉजिकल साइट. जो ये मोहनजोदारो है, ये आर्कियोलॉजिकल साइट है, इसमें ग्रेट बाथ भी पाया गया. आयरन वॉज नॉट यूज्ड इन द हरप्पन साइट्स. जो ये आयरन का मेटल है, ये यूज़ नहीं हुआ था हरप्पन साइट्स में. A large number of seals have been found at the port of Lothal. जो ये large number of seals थे, ये पाए गए port of Lothal. Lothal जो है town है Indus Valley Civilization का, वही पाया गया. Trade ये करते थे Mesopotamia के साथ. और R.D. Banerjee excavated the site of Mohenjo-daro in 1922 on the right bank of the Indus River. जो ये R.D. Banerjee है, इसने डिस्कवर किया मोहनजोदारो को 1922 में. इसने ये डिस्कवर किया, राइट बैंक पे था या इंडस रिवर पे. बीबी लाल ने एक्सक्यूवेट किया धोलावीरा. कपल बरेल्स वाज फाउंड फ्रॉम लोथल. जो कपल्स थे वो भी पाए गए लोथल में. The main occupation of the people of the Indus Valley Civilization was agriculture. जो main occupation था Indus Valley Civilization के लोगों का, वो agriculture था. Agriculture में आता था wheat, barley आता था और maize आता था. Dayaram Sahni excavated the Harappa 1921.
जो ये दयाराम साहनी है, इसने एक्सकीवेट इसने डिस्कवर किया हरप्पा साइट 1921 में, और डोलावेरा में स्टेडियम का एविडेंस पाया गया। ओके, अल्लाह हाफिज़।